নমস্কার শুরু করছি প্রতিদিনকার মতো আজও আজ সকালে কি লেখা আছে কপালে অনুষ্ঠান অনুষ্ঠানে প্রথমে সকলকে জানাই সুপ্রভাত শুভেচ্ছা এবং শুভকামনা আশা করি সবাই ভালো আছেন সুস্থ আছেন এবং আনন্দে আছেন প্রতিদিনকার মতো আজ তবু দিনের পরিচিতি সূর্য উদয় সূর্য অস্ত তিথি শুভকর্ম গঙ্গায় জোয়ার ভাটা দিনের স্মৃতিচারণ এবং সাথে থাকবে অতি মূল্যবান বারোটি রাশি সংক্ষিপ্ত এবং সামগ্রিক রাশিফল কারোর ব্যক্তিগত জন্ম সময় জন্ম তারিখ জন্মস্থান নিয়ে নয় তাহলে দেরি না করে শুরু করি প্রতিদিনকার মতো আজও দিনের পরিচিতি দিয়ে আজ গুপ্তপেশ মতে আঠাশে শ্রাবণ চোদ্দোশো বত্রিশ আর বিশুদ্ধ সিদ্ধান্ত মতে উনত্রিশে শ্রাবণ চোদ্দোশো বত্রিশ ইংরাজির চোদ্দোই আগস্ট দু হাজার পঁচিশ স্বাধীনতা দিবসের প্রাক্কাল আজকে সূর্য উদয় হয়েছে ভোর পাঁচটা পনেরো মিনিটে আর সূর্য অস্ত যাবে সন্ধ্যে ছটা দশ মিনিটে আজকে তিথি ভোর ছটা চার মিনিট অব্দি আছে পঞ্চমী এবং তারপর লাগছে ষষ্ঠী এবং শেষ আত্মটি তিনটে চুয়াল্লিশের পর লাগছে সপ্তমী তাই আজও তহস্পর্শ আছে যেদিন তিনটে তিথি একসাথে পড়ে তাকে তহস্পর্শই বলা হয় এবারে আসছি গঙ্গায় জোয়ার ভাটা নিয়ে আপনারা জানেন গঙ্গায় জোয়ার ভাটা অনেকেরই গুরুত্ব সহকারে শোনেন কারণ এই যে জন্মাষ্টমী আসছে গঙ্গায় স্নান পূর্ণ অর্জন তাই দেরি না করে গঙ্গায় জোয়ার সময়টা বলে দিই আপনাদের আজ গঙ্গায় জোয়ার আসবে বেলা একটা চুয়াল্লিশ মিনিট এবং রাত্রি একটা ঊনপঞ্চাশ মিনিটে আর ভাটা আসবে এই সকাল ছটা চৌত্রিশ মিনিট এবং সন্ধ্যে ছটা ঊনচল্লিশ মিনিট আজকে শুভকর্ম আছে কিন্তু তহস্পর্শের কারণে আমরা শুভকর্ম থেকে বিরত থাকি আজকে দিনের স্মৃতিচারণে আমাদের কাছে কোনো তথ্য নেই এবারে আসছি যে তিপাপ চক্র নিয়ে আমরা আগে আলোচনা করেছিলাম সুরেশ দাশগুপ্ত আগরতলা থেকে আমাকে মেসেজ করেছেন এবং বিজয় কুমার আগরওয়াল রাজস্থান থেকে আমাকে মেসেজ করেছেন सुरेश बाबू जानते चाहिए तीपाप चक्र गुरुत्व टकी बी के अग्रवाल ने मेरे को पूछा है हमने जो बोलते हैं अगर बंगाल से हम हिंदी में थोड़ा बोले उनका फ़ायदा होगा भाई साहब हम कोशिश जारी रखेंगे आपके लिए थोड़ा हिंदी अनुवाद करके हम बोलेंगे मगर हमारा बंगाल में जो है ना ये बहुत ही मानते हैं और बंगाल का हर एक बंदा ये सुनते रहते हैं जिसका हिंदी पता नहीं है वो उसको तो मालूम नहीं होगा हमने क्या बोला तो हम कोशिश जारी रखेंगे आपके लिए ख़ास करके जो नॉर्थन इंडियन है और वेस्ट इंडियन है मिड इंडिया व सेंट्रल इंडिया व साउथ इंडिया हमने दक्षिण भारत उत्तर भारत पश्चिम भारत के लिए जरूर हिंदी में कुछ कुछ बोल देंगे क्योंकि आप लोग जैसे फरमाइश किया है हम आपके साथ हैं तो आपका फरमाइश के अनुसार ये मैंने बोल रहा हूँ हर दिन का हम जो राशिफल बोलते हैं वही है ये किसी का डेट ऑफ बर्थ लेके नहीं किसी का बर्थ टाइम लेके नहीं किसी का बर्थ प्लेस लेके नहीं सिर्फ ये एट एटेग्लैंस हम बोलते हैं हिंदी में भी कहते हैं सामग्रिक असंक्षिप्त राशिफल दैनिक जो हम बोलते हैं तो फिर हम बंगाल में बोल के आपके लिए थोड़ा हिंदी में भी बोल दूँगा या आपके जो फरमाइश हैं इसलिए आपका धन्यवाद बहुत ही धन्यवाद एवं आंतरिक धन्यवाद शुरू करते हैं हर दिन का तरह आज का भी हमारा जो प्रोग्राम है ये आज सकाल की लिखा आज कपाले बंगाल में लिखा हुआ है और हिंदी में अगर अनुवाद करेंगे तो आज सुबह में नसीब में क्या लिखा हुआ है तो हम शुरू करते हैं बारह राशि का राशिफल मेष राशि आज के खावादार ब्यापारे खूब सावधान जो तो ईजी डाइजेस्ट फूड आज से खावे ताले हजम हो जाए हम हिंदी में भी बोल रहे हैं मेष राशियों के लिए जो सहज खाना है जो पच सकते हैं ज़्यादा रिच फूड मत लीजिए आज मेष राशि का पचेगा नहीं खाना पेट की बीमारी हो जाएंगे इसीलिए मेष राशि को हम बोलते हैं आज जितना चाहे सिंपल खाना खा लीजिए विश्व विष्वराशि जतब तो जरा ठिकदारी करें कन्ट्रैक्टर क्या करें तरह आज के प्रचुर लाभ जो विद्यमान शरीर और स्वास्थ्य भलो था विषराशि जो ठिकादारी का काम करते हैं और कॉन्ट्रैक्टर का काम करते हैं जो कंट्रैक्टर ही काम करते हैं मतलब आप जानते हैं ठिकादार जो होता है और कॉन्ट्रैक्टर जो होता है उसके लिए आज बहुत ही फायदामंद है और तबीयत भी ठीक रहेगा मिथुन मिथुन राशि जाति का बोलो आज के हटात किचु पे पर आज प्राप्ति प्राप्तिजोग विद्यमान शरीर स्वास्थ्य भलो था मिथुन राशि का बंदा जो है जातक जातिका जो है उसके आज अचानक कुछ मिल जाएंगे ফাইন্যান্সিয়ালি লাভ হোক ফায়দা হোক আর স্বাস্থ্যকে বাড়ি মেয়ে কেঙ্গে তো ও সব ঠিক হয় আজ কই বীমারি নেই হোক কর্কট রাশি আজকে না ডিপ্রেশনে ভুগবেন কোনো কাজ করতে ইচ্ছে করে না মনটা যে কোনো কাজে লাগবে না খুব নিজেকে মানে একাকি মনে হবে শরীরও খুব একটা সাথ দেবে না जो कर्कट राशि का बंदा है जो कर्कट राशि का जातक जातिका है उसके लिए आज सही नहीं है क्योंकि आज कई काम में मन नहीं लगा पाओगे और शरीर भी आपका साथ नहीं देगा जैसा ढीला ढीला लगेगा सिंह राशि जाते बोलो आज के खूब सावधान आज कोनो कारणे कारण विपद होते बड़े विपर्जय होते बढ़े स्वास्थ्य खूब एक भाला होगा बोले मन आए ना सिंह राशि के लिए बोल रहा हूँ आज के लिए बहुत ही सावधानी से चलना पड़ेगा आज कुछ हो सकता है जैसे कई खराबी हो सकता है और तबीयत भी साथ नहीं देंगे इसीलिए थोड़ा सावधानी से और আপ চাহে তো শিব নাম জপ করেন বাদ আপদা মিলে গা আর কন্যা রাশি জাতকে বলব আজকে আনসার ট্রেনেডতে ভুগবেন কোনো কাজ হবে কি হবে না এটা কনফার্মেশান বা কনফিডেন্স কোনোটাই হবে না অনিশ্চয়তা যাকে বলে সেইটাই থাকবেন শরীর ও স্বাস্থ্য মোটামুটি চলবে কন্যা রাশি যে জাতক জাতিক হয় উসকে লি আজকা দিন कोई सुनिश्चित नहीं होगा क्योंकि आज आपका जो भाग्य में लिखा हुआ है वो आज का आपका दिन कई काम में सफलता नहीं मिलेगा और तबीयत भी बहुत अच्छा नहीं होगा चलते रहेंगे जाते जाते बोलबो आज के खूब सावधान को कारण में व्यय वृद्धि होते पड़े संचय टते एवं शरीर और स्वास्थ्य खूब एक साथ देवे मना है ना तुला राशि के लिए बोल रहा हूँ आज के दिन सावधानी से चलना चाहिए सोच बूझ के चलना चाहिए नहीं तो नुकसान होने का संभावना ज़्यादा है और शरीर भी खूब आपका साथ नहीं देंगे वृश्चिक राशि जातक बोल बोलब आज के को जिन चुरी होते पड़े व चुरी जावार भय आतंक थे शरीर स्वास्थ्य मोटामोटी भाला वृश्चिक राशि का जातक जातक के लिए बोल रहा हूँ आज कोई सामान आपको चुड़ी हो सकता है नहीं तो मन में डर हो सकता है कि कहीं चुड़ी जाएगा इसीलिए बोल रहा हूँ थोड़ा सावधानी से, से चलना होगा और तबीयत मध्यम है राशि का जातक जाति का जो है वो जो अगर नकड़ी करता है तो उसका डिपार्टमेंटल ट्रांसफर होगा तबीयत ठीक ही है मतलब हेल्थ ठीक रहेंगे ज़रा धनुराशि जातक जाति का आज के, ताद्राज के যারা চাকরি করেন তাদেরকে বিভাগীয় বদলি হওয়ার সম্ভাবনা প্রচণ্ডভাবে বিদ্যমান শরীর ও স্বাস্থ্য মোটামুটি ঠিকই থাকবে মকর রাশি জাতক জাতিকার বহুদিনের আশা আজ পূর্ণ হতে পারে শরীর ও স্বাস্থ্য ভালো থাকবে মন আনন্দে থাকবে মাকার রাশি জাতক জাতিকাকে গেলে আজ আজকে দিনে यार हम बोल सकते हैं कि दिल खुश रहेगा आज और तबीयत भी ठीक है और कुंभ राशि जो बोलो आज के कारो प्रति जेलसी होते पर फले अपना डिस्प्यूटराइज तो करते शारीरिक समस्या होते पड़े ये कुम्भ राशि का जातक का है वो जेलस फील करेंगे और इसीलिए जो हाई ब्लड प्रेशर की पेशेंट है मैंने हाइपर टेंशन की पेशेंट है उसके लिए तबियत तो बहुत ही खराब होगा तो उनको डॉक्टर की सलाह लेना चाहिए और सर्वशेष राशि मीन राशि मीन राशि जता बोलब जरा शिल्प क्षेत्र आज बाबा कल्चर नहीं तर्जुन आज के दिन शुभ हो आय शुभ एवं शरीर स्वास्थ्य भल रहे मीन राशि का जो जातक जातिका है जो कल्चर एवं आर्ट्स के साथ चलते हैं जो ड्रामा फिल्म एक्टिंग गाना वगैरह वगैरह जो करते हैं उसके लिए आज अच्छे हैं वो उसका इनकम भी आज ज़्यादा ही होगा और खुश भी रहेंगे এই হলো বারোটি রাশি নিয়ে আজ সকালে কী লেখা আছে কপালে অনুষ্ঠানে বারোটি রাশির সংক্ষিপ্ত এবং সামগ্রিক রাশিফল কারুর ব্যক্তিগত জন্ম সময় জন্ম তারিখ নিয়ে নয় তাই দেই না করে বলি যে মা দশমাবিদ্যার কী পায় দেবাদিদেব মহাদেবে কী পায় এবং শঙ্খচক্র গদাবদ্ধধারী নারায়ণ কী পায় সবার মঙ্গল হোক সবাই ভালো থাকুক সুখে থাকুক আনন্দে থাকুক এই কামনা করে আজকে অনুষ্ঠান শেষ করলাম আবার আগামীকাল পাতে দেখাবে ততক্ষণ ভালো থাকুন সুস্থ থাকুন আনন্দ থাকুন নমস্কার